मुझे नहीं लगता कि ये बात आपको कोई और बताएगा। अगर आप एक ऑरेंज को इस तरीके से कट करोगे और अंदर का पार्ट निकाल लोगे, अब इस छिलके में कर दोगे काफी सारे होल। अब ऑरेंज के छिलके से बनी हुई इस कटोरी को रखो इस कप के ऊपर, इसमें डाल दो 1 चम्मच चाय पत्ती, एक पैन में 1 कप पानी, 1 चम्मच चीनी, हाफ ऑरेंज को डाल के 2 से 3 मिनट तक अच्छे से बॉईल करो। अब इस गरम गरम पानी को इस ऑरेंज की कटोरी में डालो। जब बूंद बूंद से ये पूरा कप भर जाएगा तो बन जाएगी हमारी ऑरेंज टी, जो कि आजकल बहुत ट्रेंड कर रही है।